दोस्तों, कठफोड़वा एक कीटभक्षी प्राणी है। इसके पास एक मजबूत, मोटी और लंबी चोंच होती है, जिससे ये पेड़ों की छालों को तोड़कर उसमें मौजूद कीटों को खाते हैं। ये ज्यादातर जोड़ों में रहना पसंद करते हैं और ये पेड़ों के ऊंचे तनों पर ठक ठक कर तनों की छाल तोड़कर उसमें से कीड़े, काले चींटे, बिल्टस आदि को खाते हैं। इनकी आवाज तेज व कर्कश होती है और ये अपनी चोंच को पेड़ों पर 1 सेकंड में 20 बार मार सकते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि इस कठफोड़वा का जन्म कैसे होता है? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखना।